मौसम ने जब से ली है अंगड़ाई तो हर घर से एक ही आवाज़ हमें सुनने को आई, वो है जी तो मौसम की अंगड़ाई इंसानों पे कितनी भारी जो है वो पड़ती है। तब्दीली जो है वो सिर्फ जी मौसम की ही नहीं होती, इंसानों पे भी उसके असरात होते हैं जो कि आपने सुन लिए हैं, देख लिए हैं। हम बात कर रहे हैं नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह। तो जैसे ही सर्दी आने वाली होती हैं तो ये जो मसले होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो एक ऐसी रेमेडी जो है आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस वीडियो में कि आप दुआएं देंगे। इतनी आसान सी है, वो मसाले जो कि आप बिरयानी, पुलाव, कौरमे वगैरह में डाल डाल के नहीं थकते और उनसे लुत्फानंदोज़ होते हैं, तो आपको नहीं पता कि इनके मैजिकल इफेक्ट क्या है, क्या मैजिकल बेनिफिट्स हैं जो कि आपकी सेहत को चार चांद लगा देंगे और सर्दियों में आपकी ज़हनी दिमागी सेहत को इतना सुकून देंगे कि बस आपने हर वक्त तवाना ही रहना है, एक्टिव ही रहना है। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू निकी गुड किचन जैनू खुशामदी। तो रेमेडी को स्टार्ट करते हैं जी। हमने बनाना है एक मजेदार सा कहवा, मैजिकल कहवा। तो उसके लिए हमें चाहिए जी एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा हमें चाहिए और हमें खुश्क धनिया चाहिए। उसको आपने इतना मसलना है कि उसके 2 पीसेस जो है वो हो जाए। जो खुश्क धनिया का बीज होता है वो 2 पीसेस में हो जाए, ज्यादा नहीं। आपने उसको बारीक पिसा हुआ यानी पाउडर नहीं बनाना। साथ में हमें चाहिए जी दालचीनी का 1 पीस। उसके बाद हमें चाहिए 3 से 4 लौंग और 7 से 6 हमें चाहिए काली मिर्च के बीज और 1 चुटकी के करीब हमें चाहिए हल्दी। और यहाँ पे हमें 1 चम्मच के करीब गुड़ या चीनी का भी इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हम जी पानी ले लेते हैं। हमने यहाँ पे 1.5 कप पानी का इस्तेमाल करना है। तो आपने इतना इसको पका देना है कि 1 कप ये रह जाए। तो ये जो तमाम चीजें हमने आपको गिनवाई हैं, अब इनके जरा बेनिफिट भी आपसे शेयर करते हैं। पानी को हमने बॉयल करने के लिए रख दी है। जैसे ही उसको हल्का सा बॉयल आएगा तो ये तमाम चीजें हम ऐड कर देंगे उसमें। तो ये तमाम चीजें फ्रेश होंगी और आपने इनको कूटना होगा। तो हल्का सा इनकी कटाई कर लेते हैं, इनको हम कूट लेते हैं। सबसे पहले हमने जी अदरक ऐड किया है, एक छोटा सा टुकड़ा। उसके बाद 1 इलायची, हमने सब्जी इलायची जो छोटी होती है वो ऐड की है। फिर हमने जी 3 से 4 अदद लौंग ऐड किए हैं। एक हमने दालचीनी का पीस जो है वो ऐड किया है और साथ में हमने इसके अंदर काली मिर्च के 6 से 7 अदद दाने वो ऐड किए हैं। और इन तमाम चीजों को हमने पीस लेना है, कूट लेना है इस तरह से। अब आ गया है जी बॉयल। तो जैसे ही बॉयल आएगा तो आपने यहाँ पे खुश्क धनिया जो है उसको नहीं कूटना, बल्कि वो डायरेक्ट आपने पानी के अंदर ऐड करना है। और साथ में आपने 1 चुटकी के करीब हल्दी जो है वो ऐड करनी है। तो फरमाइश का मैं बता देती हूँ कितना खुश्क धनिया चाहिए। छोटा चम्मच जो टी टेबल स्पून है वो आप 1 ऐड कर दें इसके अंदर, उसका चौथा हिस्सा आप हल्दी ऐड कर दें। और 1 चम्मच भर के अगर आपके पास गुड़ है, वेल एंड गुड, आपने वो इस्तेमाल करना है। गुड़ से ज्यादा बेहतर जायका आएगा, ज्यादा फायदे हैं गुड़ के। और जी फिर अगर नहीं है तो मेरी तरह आपने 1 चम्मच चीनी का इस्तेमाल कर लेना है। तो चीनी की जगह पे गुड़ मैंने इसलिए ज्यादा जोर दिया है उसके ऊपर क्योंकि गुड़ जो है वो केमिकल से पाक है, तो इसलिए आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और चीनी का भी कोई मजायका नहीं है, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जस्ट फॉर टेस्ट और मिठास के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि कड़वापन जो है वो इसका खत्म हो जाए। और अगर आप शुगर वाले हैं जी, पेशेंट है, तो फिर आप इन दोनों चीज स्किप कर सकते हैं। एंड पे आप जी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं शहद। तो शहद का इस्तेमाल कर लेंगे तो ज्यादा अच्छे बेनिफिट जो है वो आपको मिल जाएंगे। बस ये एक दफा आपने बनाना है और कोशिश करनी है कि आपने इसको दिन में इस्तेमाल करना है। रात को सोते वक्त खाने के बाद इसको आप पी लें 1 कप, और 1 कप आप सुबह पी लें नाश्ते के बाद। तो सारा दिन आप सुस्त तो रहेंगे, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी आपके पास तक नहीं भटकेगा और आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी और आपकी सर्दियाँ जो हैं वो बिल्कुल अच्छी गुजरेंगी, बिना किसी टेंशन के, बिना किसी नज़ले ज़ुकाम के। ख़ासकर जो खुश्क खांसी होती है और बलगम वगैरह होती है उसके लिए तो ये इंतहाई बेहतर है, क्योंकि अदरक का इस्तेमाल हुआ है इसके अंदर। और अदरक पता है आपको बादी ख़त्म करता है। दूसरा जो है जी वो मैदे की तेज़ाबियत को ख़त्म करता है। साथ में हमने दालचीनी जो है वो इस्तेमाल की है, वो इंतहाई खुशबूदार है। साथ में उसके फ़ायदे भी बेशुमार हैं। वो आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है, आपके शुगर लेवल को बेहतरीन रखती है। इसके अलावा जी सबसे बड़ा मसला पेट जो है भरा भरा सा रहता है, जिसको हम अपारा कहते हैं। पेट में हर वक्त गैस भरी रहती है, गुब्बारे की तरह आपको लगता है, सख्त सा रहता है। उसके लिए हमने इसमें ऐड किया है जी खुश्क धनिया। तो वो आपके पेट का भारापन जो है वो खत्म करेगा। सो नाज़रीन जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, और अल्लाह करे आपके लिए ये बहुत फायदेमंद हो और फिर आप खुशी खुशी मुझे कमेंट करें कि आपकी जो रेमेडी है वो काम कर गई है। तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी। हमें दीजिएगा इजाजत, अपना रखिएगा ख्याल। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलेंगे नई वीडियो में नई रेसिपी के बाद, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।